हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे एंड हैप्पी दिवाली टू यू ऑल। और ये रेडी होके हम लोग पहुँचे बॉम्बे एयरपोर्ट। यहाँ से हमें डेडेट करना था दिल्ली को एंड अभी तक हमारा एयरक्राफ्ट नहीं आया था और ये लो हमारा एयरक्राफ्ट आ गया। नाउ वी आर मूविंग टू आवर एयरक्राफ्ट। ये रहे हमारे कैप्टन्स एंड ये रही हमारी प्यारी सी राइड। बहुत ही प्यारा वेदर था आज और ये हो गया टेक ऑफ एंड ऊपर से कितना प्यारा लग रहा था बॉम्बे एंड दिस प्रिटी ब्लू स्काई। एंड अब मुझे दिल्ली दिख रहा है एंड फाइनली वी आर लैंडिंग इन दिल्ली। दिल्ली में लैंड करने की खुशी अलग ही होती है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। एंड दिवाली है आज एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू गो टू माई होम बिकॉज मेरा ऑफ है। ये मैं और मेरी यार हम इतने ज़्यादा खुश है कि हम दिल्ली में आ गए हैं एंड मैं तो ऑब्वियसली बहुत खुश हूँ।